स्वागत है आप सभी का शारिक इलेक्ट्रिकल आर सर्विस में। देखिए, ये मैंने वाटर फाउंटेन बनाया है, एक अमेजिंग सा वाटर फाउंटेन है और ये हैंडमेड है। मैंने अपनी शॉप पर तैयार किया है इसको। तो ऐसी वाटर फाउंटेन की वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल पर विज़िट करें। हमारा चैनल है शारिक इलेक्ट्रिकल आर सर्विस। तो ऐसे ही टेक्निकल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।